இந்தியா அதன் சுதந்திரத்திற்காக தயாராகி கொண்டிருந்தது. ஆங்கிலேயரின் அடிமைத்தனத்திலிருந்து விடுபட தயாராக இருந்தது. சுயாட்சியை பெறுவதற்கு மக்கள் பல ஆண்டுகள் போராடிய பின்னர் ஆயிரக்கணக்கானோர் கைதாகினர். பலர் கலகத்தில் உயிர் துறந்தனர். இவர்கள் தியாகத்திற்கெல்லாம் ஒரே இலக்கு சுதந்திரம். இந்தியாவின் கடைசி வைஸ்ராய் லார்ட் மவுண்ட்பேட்டனிற்கு ஒரு முக்கியமான பணி இருந்தது. அது ஆட்சியை இந்தியர் கைகளில் ஒப்படைப்பதற்கான பணி. இந்த ஆட்சி மாற்றத்தை எவ்விதம் நடத்துவது? சாதாரணமாக கைகளை குலுக்கினாலே போதும் என்றாலும் எந்த அடையாள சின்னத்தால் இந்த நிகழ்வை சிறப்புடன் நடத்தலாம் என்ற கேள்வி அவருள் எழுந்தது. அந்த கேள்வியை அவர் பண்டிட் ஜவஹர்லால் நேருவிடம் கேட்டார். ஒரு நல்ல கேள்வி, நன்கு சிந்திக்க வேண்டிய கேள்வியும் கூட. பண்டித் நேரு பழம்பெரும் விடுதலை போராட்ட வீரர் திரு சி ராஜகோபாலாச்சாரி அவர்களை அணுகினார். ராஜாஜி என அன்புடன் அழைக்கப்பட்ட அவர் தமிழ்நாட்டை சேர்ந்தவர். இந்திய நெறிகள் மற்றும் பாரம்பரிய முறைகளின் மீதான ராஜாஜியின் புலமை மற்றும் அறிவை நேரு மதித்தார். மூதறிஞர் ராஜாஜி இதற்கு இந்தியாவின் பண்டைய வரலாற்றில் தீர்வு ஒன்றை கண்டறிந்தார். தமிழ்நாட்டின் ஆட்சியில் இந்தியாவின் மிக பழமை வாய்ந்த தொடர்ச்சியாக ஆட்சி செய்த சாம்ராஜ்யங்களில் ஒன்று சோழ பேரரசு. ஒரு சோழ மன்னரிடமிருந்து மற்றொருவருக்கு செய்யப்பட்ட ஆட்சி மாற்றமானது சிங்கோல் என்ற நீதியின் சின்னத்தை வழங்கியதன் மூலம் சிறப்பிக்கப்பட்டது. இது அக்காலத்தின் மதகுருமார்கள் ஆசிகளுடனும் சிவபெருமானின் அருளாசியுடனும் வழங்கப்பட்டது. சோழர்கள் சிவபெருமானின் தீவிர பக்தர்கள். இன்றளவிலும் ஆயிரம் ஆண்டு பழமையான கோவில்களில் சிவ வழிபாடு தொடர்ந்து நடைபெற்று வருகிறது. அதே போன்ற விழாவையும் அடையாள சின்னத்தையும் இதிலும் பின்பற்றலாம் என ராஜாஜி பரிந்துரைத்தார். நேருவும் இதற்கு சம்மதித்தார். ராஜாஜி உடனே தாமதிக்காமல் முதன்மையான சைவ மடமாக திகழும் திருவாவடுதுறை ஆதீனத்தை தொடர்பு கொண்டார். 500 ஆண்டுகளுக்கு முன் நிறுவப்பட்ட இந்த ஆதீனம் சோழ நாட்டின் பிரதான பகுதியில் இன்றளவும் செயல்பட்டு வருகிறது. அப்போது மடத்தின் தலைமை பொறுப்பில் இருந்த 20வது குரு மகா சன்னிதானம் ஸ்ரீலஸ்ரீ அம்பலவான தேசிக சுவாமி அவர்கள் அத்தருணம் உடல்நலம் குன்றியிருந்தாலும் இந்த புனித பணியை ஏற்றுக்கொண்டார். அவர் மதராசின் பிரபல உம்மிடி பங்காரு ஜுவலர்களிடம் செங்கோல் செய்வதற்கான பணியை ஒப்படைத்தார். செங்கோலின் உச்சியில் நந்தியானது வலிமை, உண்மை மற்றும் நீர்மை ஆகியவற்றை பிரதிபலிக்கும் வண்ணம் கம்பீரமாக அமைந்துள்ளது. செங்கோல் தயாரிப்பு குறித்த பழைய நினைவுகளை நம்மிடம் பகிர்ந்து கொள்கிறார் 96 வயதாகும் திரு உம்மிடி எத்திராஜலு. ஆதீனம் அவர்கள் எடுத்து செய்ய வேண்டும் என்று யாரோ சொன்னார்கள் என்று வந்தார்கள். டிராயிங்ஸ் எல்லாம் காட்டி இட் வாஸ் ரவுண்ட் திங் வித் எல்லாம் போல் இந்த மாதிரி செய்ய வேண்டியவர்கள் இது நல்ல பெரிய இடத்துக்கு போகுது, ஜாகிரதையா செய்யணும், நல்லா செய்யணும். தென் கிவ் தி ஆர்டர் இட் வாஸ் மேடம் சில்வர் வித் கோல்ட் கோட்டிங். ஐ வாஸ் வெரி ஹாப்பி டு பி அசோசியேட்டட் வித் தி மேக்கிங் இட். ஆதீன பீப்புள் சூப்பர்வைசர் இட் என்ன அவங்க சுதந்திரம் வந்துடுத்து அந்த சந்தோஷத்தில் இருந்தோம். அதுக்காக செய்ய வேண்டிய ஒரு செங்கோலை ஆதீனம் அவர்கள் நமக்கு கொடுத்ததில் மிகவும் சந்தோஷம். ஆதீனத்தின் குருமகா சன்னிதானம் மடத்தின் இளைய மடாதிபதியான ஸ்ரீலஸ்ரீ குமாரசுவாமி தம்பிரான் அவர்களையும் ஆதீனத்தின் ஓதுவார் மாணிக்கம் மற்றும் நாதஸ்வர வித்வான் டி என் ராஜரத்னம் பிள்ளை ஆகியோரையும் இந்த நிகழ்வை நடத்தி வைப்பதற்காக அனுப்பி வைத்தார். இந்த குழுவினர் ஒரு சிறப்பு விமானத்தில் டெல்லிக்கு பயணித்தார்கள். 1947 ஆண்டு ஆகஸ்ட் 14 அன்று இரவு ஸ்ரீலஸ்ரீ குமாரசுவாமி தம்பிரான் அவர்கள் செங்கோலை லார்ட் மவுண்ட்பேட்டனிடம் கொடுத்தார். மவுண்ட்பேட்டன் செங்கோலை தம்பிரானிடமே திருப்பி கொடுத்தார். செங்கோல் மீது புனித நீர் தெளிக்கப்பட்டது. அதன் பின் செங்கோலை பண்டிட் ஜவஹர்லால் நேருவிடம் கொடுப்பதற்காக ஊர்வலமாக எடுத்து செல்லப்பட்டது. திருஞான சம்பந்தர் அருளி செய்த கூளறு பதிகம் என்ற தேவார பதிகத்தை ஓதுவார் பாடினார். தம்பிரான் அவர்கள் நேரு அவர்களுக்கு பொன்னாடை அணிவித்து செங்கோலை ஒப்படைத்தார்.
அடியார்கள் வானில் அரசாள்வர் ஆணை நமதே என்ற வரிகளுடன் பாடல் நிறைவு பெற்றது. இதன் பொருளாவது இந்த பதிகத்தை ஓதும் அடியவர்கள் வானுலகில் அரசு புரிவர், இதை ஆணையிட்டு சொல்கிறேன் என்பதே. இவ்விதம் இந்நாட்டின் ஆட்சி மாற்றத்திற்கான நிகழ்வானது 1000 ஆண்டுகளுக்கு முன்னர் இருந்த ஒரு பாரம்பரிய வழிமுறையை பின்பற்றி நடைபெற்றது என்பது மட்டுமின்றி தெற்கு மற்றும் வடக்கு பகுதிகளை இரண்டும் ஒன்றிணைந்து ஒரே நாடாக உதயமானதை குறிக்கும் வகையிலும் உன்னதமாக அமைந்தது என்பது சிறப்புக்குரியது. நேரு பல தலைவர்கள் முன்னிலையில் செங்கோலை பெற்றுக்கொண்டார். இவர்களில் ஒருவரான திரு ராஜேந்திர பிரசாத் பின்னர் பொறுப்பேற்றுக் கொண்ட இந்தியாவின் முதல் குடியரசுத் தலைவர் ஆவார். இந்த நிகழ்வானது உள்ளூர் பத்திரிகைகள் மற்றும் சர்வதேச ஊடகங்களில் வெளியானது. புனித நீர் வார்க்குமாறு அன்போடு வேண்டுகிறோம். யாய் தோளுடையாய் வாசடை மேல் வளரும் வாசிலாமணி தேசிக ஞான சம்பந்த சுவாமிகள் அவர்களை அழைக்கிறோம். தொடர்ந்து குற்றம் மதுரை ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ ஹரிஹர ஞான சம்பந்த தேசிக சுவாமிகள் நிறையுடையாயிடர்களையாய் माननीय प्रधानमंत्री जी का स्वागत करते हैं जो अभी इस पवित्र उत्सव के स्थल पर पहुंचे हैं. वेला कुरुची आदीनम श्रील श्री सत्यज्ञान महादेव देशिक स्वामी குன்றக்குடி ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ பொன்னம்பல தேசிக சுவாமிகள் அவர்கள் புஷ்பம் சமர்ப்பிப்பார்கள். மாநனிய பிரதான மந்திரி நே தேசபிதா மகாத்மா காந்தி ஜி கி பிரதிமா கி ஓர் பட் ரஹே ஹே ஓர் புஷ்பாஞ்சலி அர்ப்பித் கர் ரஹே ஹே. தொடர்ந்து குன்றக்குடி ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ பொன்னம்பல தேசிக சுவாமிகள் அவர்களை அழைக்கிறோம். அவர்களையும் தொடர்ந்து பேரூர் ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ சாந்தலிங்க மருதாச்சல அடிகளார் அவர்களை அழைக்கிறோம். மாநனிய பிரதான மந்திரி ஜீனே புஷ்பாஞ்சலி அர்ப்பித் கர்னே கே பாத் அபி பண்டால் மே பிரவேஷ் கர் ரஹே ஹே. செங்கோல் ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ சிவபிரகாச தேசிக சத்யஞான சுவாமிகள் அவர்களை அழைக்கிறோம். தொடர்ந்து மயிலம் பொம்மபுரம் ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ சிவஞான பாலய சுவாமிகளும் அவர்களை தொடர்ந்து துழாவூர் ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ ஞான பிரகாச தேகசிகர் சுவாமிகள் அவர்களும் தொடர்ந்து சூரியனார் கோயில் ஸ்ரீல ஸ்ரீ மகாலிங்க பண்டார சுவாமிகள் அவர்கள் புஷ்பாஞ்சலி செய்வார்கள். மாவது நீர் வானவர் மேலது நீர் சுர மாவது நீர் படுவது நீர் மயிலம் பொம்மபுரம் தந்திரமாவது நீர் சமயத்தில் துழாவூர் ஆதீனம் ஸ்ரீ பிரகாச தேசிகர் சுவாமிகள் வருவாய் உமை பங்கள் ஸ்ரீ ரவீந்திர சுவாமிகள் வேதத்தில் உள்ள கௌமார ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ குமரகுருபர சுவாமிகள் அவர்கள் நீரே
போதம் தருவது நீரே माननीय प्रधानमंत्री को स्वागत करते हैं आदीन कर्तर்கள் மூன்று மூன்று பேராக வந்து புஷ்பாஞ்சலி செய்யலாம் பழனி சாது சுவாமி ஆதீனம் ஸ்ரீலஸ்ரீ சாது சண்முக அடிகளார் அவர்கள் காமாட்சிபுரி ஆதீனம் ஸ்ரீலஸ்ரீ சிவலிங்கேஸ்வர சுவாமிகள் அவர்கள் அடல் விடை ஏறும் சிவபுர ஆதீனம் ஸ்ரீலஸ்ரீ திருநாவுக்கரசு தேசிக சுவாமிகள் திருப்பாதிரிப்புலியூர் ஆதீனம் ஸ்ரீலஸ்ரீ ஞானியார் ஞானசேகர சுவாமிகள் கோவிலூர் ஆதீனம் ஸ்ரீலஸ்ரீ நாராயணன் சுவாமிகள் அவினாசி ஆதீனம் ஸ்ரீலஸ்ரீ காமாட்சிதாச சுவாமிகள் திருமுதுகுன்ற ஆதீனம் ஸ்ரீலஸ்ரீ ரத்னவேலாயுத சிவபிரகாச சுவாமிகள் பழனி போகர் ஆதீனம் ஸ்ரீலஸ்ரீ புலிப்பாணி பாத்திர சுவாமிகள் திருப்பனந்தாள் காசி ஆதீனம் ஸ்ரீலஸ்ரீ சபாபதி தம்பிரான் சுவாமிகள் துஞ்சலும் துஞ்சலிலாத போடினோர் நெஞ்சகம் நெய்து நினைவில் நாள்தோறும் வஞ்சகமற்று அடி माननीय प्रधानमंत्री अभी गणपति होम में भाग ले रहे हैं सर्वजनानुरंजक निखिल प्रपंच आदर्श भूत अत्युत्कृष्ट परिपालना व्यवस्था सिद्ध्यर्थम तदर्थम अस्मिन् संसद भवने योग्य निर्णय करणार्थम निर्णीतानां कार्याणां सकल प्रतिबंधक निवृत्ति पूर्वकम सफलता सिद्ध्यर्थम सर्वत्र विजयार्थम सर्वेषां जनानां सुख संतोषाद्य अभिवृद्ध्यर्थम समस्ताभ्युदयार्थम संसद भवन प्रवेशांगत्वेन कृतानां सुदर्शन होम वास्तु होमादीनां अतिशय फल प्राप्त्यर्थम श्री महागणपति प्रीत्यर्थम श्री महागणपति होम पूर्णाहुतिम आचार्य मुखेन करिष्ये माननीय प्रधानमंत्री अभी संकल्प ले रहे हैं बृहदुदरमशेषं भूतिरूपं पुराणं अमरवरसु पूज्यं रक्तवर्णं सुरेशं पशुपतिसुतमीशं विघ्नराजं नमामि श्री महागणपतये नमः मनोरथान् प्रार्थयामि तंगरविल्पडं अल्जुतं मूडये अंगैल्लै वीरल् अंगेडुमे தும்மல் விருமல் தொடர்ந்த போடினும் வெம்மை நரகம் अथ देवता प्रार्थनं नमः शिवाभ्यां नव यौवनाभ्यां परस्वराश्लिष्ट वपुर्धराभ्यां नगेन्द्र कन्या वृषभेतनाभ्यां नमो नमः शंकर पार्वतीभ्यां गंगा तरंग रमणीय जटाकलापं गौरी निरंतर विभूषित वामभागं नारायण प्रियमनंग मदापहारं वाराणसी पुरपतिं भज विश्वनाथं श्री काशी विश्वेश्वराय नमः आरोग्यं पद्मबंधुर वितरतु नितरां संपदं श्रीधरश्मिः भोलाभं भूमिपुत्र सकल गुणयुतां वाग्विभूतिं च सौम्यः सौभाग्यं देवमंत्री रिपुभर शमनं भार्गव शौर्यमार्गिः दीर्घायुः सैंहिकेजो विपुल जरजशः केतुराचन्द्रतारम्
अरिष्टानि प्रणश्यन्तु दुरितानि भयानि च शान्तिरस्तु शुभं मे स्तु ग्रहाः कुर्वन्तु मङ्गलम् आदित्यादि नवग्रह देवताभ्यो नमः वसुदेव सुतं देवं कंसचाणूरमर्दनम् देवके परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम् यत्र योगेश्वरः कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरः तत्र श्रीर्विजयो भूतिर्ध्रुवाने धर्मधर्ममा मातर् मे मधुकैटभग्निमहिष प्राणापहारोऽद्य मे हे लालं विदधूम्रलोचनवधेः चण्डमुण्डार्दिनी निःशेषे कृतरक्तबीजतनुजे नित्ये निशुम्भापहे शुम्भध्वंसि निनाशयाशि दुरितं दुर्गे नमस्तेऽम्बिके गणपति होमम में पूर्ण आहुति हो जाता है बसा बसा छे कुमार छिद्रा मंदवाह सर्गा नमदृता विश्वा मित्रा वरुणा सचे छे कवितुं सम्राजमधुभिञ्जनानाभासन्नाभात्रञ्जनयन्तदेवाः याः फलिनीर्याः फलाः पुष्पायाश्च पुष्पिणीः बृहस्पतिप्रसोदास्तायामन्तैश्वानराय पवन का उद्घाटन उत्सव में भाग लेने के लिए सभी आदीन कर्ताओं गुरु महासन्निधानों और तंबिरान स्वामीगणों है सबको स्वागत करते हैं आदीनों को अनेक आदीन कर्तर्पणयुम् नेनेवपडुत्तुगिरोम् अथो इदं वै पूर्णाहुतिः अस्यामेव प्रतिष्ठते असोद्धाराञ्जः दिवसोर्मेधारा सति दिवा एषा होजते कृतस्य वा एतवेषा धारामस्मिन् लोके बिम्बवानोपतिष्ठत आद्येन जुहोजते गोम आद्यन्ते गोमसोर्धारा तेजसैवास्मैव सोर्धारा कामानेव वरुन्धे अग्निदेवन् महागणपति होमे कर्मणि पूर्णाहुतेर्मुहूर्तस्तु எல்லா வகையான நலன்களையும் வளங்களையும் வழங்குவதற்காக பூர்ணாகுதியில் பெருமிதத்தோடு நின்று சகல விதமான சௌபாகியங்களையும் சுபிச்சங்களையும் தேசத்திற்கு வழங்க வேண்டும் என்கிற பிரார்த்தனையோடு இந்த பூர்ணாகுதி நடைபெற்றுக் கொண்டிருக்கிறது குரு மகா சன்னிதானங்களை வடக்கு திசை நோக்கி நிற்குமாறு பணிவன்போடு வேண்டுகிறோம்
सभी आदिनों ने सेंगोल को पूजा किया है और मंत्र शक्ति को जोड़ा है। माननीय प्रधानमंत्री अभी पूर्णाहुति के बाद अभी आ रहे हैं। सेंगोल के पास और आदिनों के पास आ रहे हैं। माननीय प्रधानमंत्री अभी सेंगोल को और सभी आदिनों को साष्टांग नमस्कार कर रहे हैं। स्वतंत्र की पूर्व संध्या पर तिरुवाड़ुदुरै आदिनम ने पंडित नेहरू को सेंगोल भेंट किया। ओ घटना का पुनरावर्तन अभी तिरुवाड़ुदुरै आदिनम वही सेंगोल माननीय प्रधानमंत्री का के पास सौंप देंगे। पांच आदिनम उनसे शामिल होंगे और सेंगोल को माननीय प्रधानमंत्री से पेश करें। तिरुवाड़ुदुरै आदिनम, धर्मपुरम आदिनम, मदुरै आदिनम, कुंड्रकुडि आदिनम, पेरूर आदिनम और वेलाकुरिचि आदिनम कोणरपदिकम सातवीं शतक में रहा संत एवं महात्मा त्रिज्ञान संबंधर से लिखा गया स्तोत्र है। श्रील श्री गुरु महासन्निधान தோளி பங்கல் விடமுண்டகள் மிக நல்ல திங்கள் கங்கை முடி மேல மாநிய பிரதான மந்திரி செங்கோல் கே சாத் स्वयं प्रदक्षिणा कर रहे हैं। माननीय प्रधानमंत्री आप अपने आशीर्वाद के लिए सेंगोलती आदिनों के पास ले रहे हैं। नई पवन के अंदर जाने वाले औपचारिक जुलूस अभी शुरू होता है। Thank you.
ಅದಕ್ಕ ಬರ್ತಾನೆ ಅಂತ ಕಾಣುತ್ತೆ ಮಾಡಿಟ್ಟೆ ಮಾಡಿ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಬರಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಬರ್ತದೆ ಅದಕ್ಕ ಜೈ ಜಾಗ ಅಕ್ಕಲ್ಲ ಕಾಲಿಗೆ जिसे तमिल अधिनियम ने सौंपा प्रधानमंत्री को एक कर्तव्य के रक्षक के रूप में, कर्तव्य निष्ठा के रूप में, सत्य के रूप में, कल्याणकारी शासन के रूप में सिंगोल, जिसका पूजा अर्चन किया गया पूरे वैदिक मंत्रोच्चार के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और ये क्षण अनुपम इसलिए भी हैं क्योंकि ये हमारे ऐतिहासिक सांस्कृतिक विरासत और आधुनिकता के संगम को अपने आप में समेटे हुए हैं। जिस सिंगोल आज नई इमारत में स्थापित किया जाएगा, तो भारतीय संसद गौरवशाली अतीत की पूर्ण संध्या में भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जी पंडित जवाहरलाल नेहरू को आदिनम ने समर्पण किया गया था। Bye.
நிலைநிறுத்தப்பட்டிருக்கிறது. அரகர மகாதேவ ஆதீன கர்த்தர்கள் ஒவ்வொருவரும் தனித்தனியாக வணக்கம் செலுத்திக் கொண்டிருக்கிறார்கள். சிற்றம்பலம் நம பார்வதி மதையே ஹரஹர மகாதேவா போற்றி எல்லாட்களுக்கும் இறைவா போற்றி செல்வலை அதற்கான இடத்தில் நிலைநிறுத்தி அதற்கு மரியாதை बनकर बिल्कुल तैयार है, बस
प्रतीक्षा है यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के हाथों उसके लोकार्पण की, और वो वक्त आ गया है जिसका हम सभी को इंतजार था। और हमारे बीच माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय लोकसभा अध्यक्ष जी पंडाल क्षेत्र में आ चुके हैं। सादर नमन, अभिनंदन, शत शत वंदन। वो घड़ी आ गई है जिसका हम सभी को इंतजार था। माननीय प्रधानमंत्री जी से सादर अनुरोध कि वे अपने शुभ कर कमलों द्वारा संसद के नव निर्मित भवन का लोकार्पण कर देश को समर्पित करें। संसद मेरा गर्व। जो पानी से नहाते हैं वो सिर्फ लिबास बदलते हैं, जो पसीने से नहाते हैं वो ही इतिहास बदलते हैं। जिन्होंने नया इतिहास रचा वो श्रमजीवी भाई आज यहाँ मौजूद हैं, और प्रधानमंत्री जी से सादर अनुरोध कि उनका अभिनंदन करें। सत्य रंजन दास जो सुंदरवन वेस्ट से हैं, इन्होंने यहाँ श्रमिकों के लिए भोजन और जल की व्यवस्था की। भाई राम मुर्मू जी झारखंड से हैं, पूरे कार्यकाल में इन्होंने स्वच्छता अभियान चलाए रखा। एजाज अहमद साहब सुपरवाइजर भी हैं और स्टेयरकेस के माहिर हैं। पुरंजन दलाई जी उड़ीसा के चांदीपुर से हैं, सेवा धर्मों को हमेशा अपने जीवन में मानते हैं, और साथ ही साथ इन्होंने पूरे क्षेत्र में सभी के लिए चाय और पानी की व्यवस्था की। किशन लाल जी बाड़मेर राजस्थान से हैं, विनियर लॉबी डिजाइन के माहिर हैं किशन लाल जी। देवलाल सुथार जी वडोदरा से हैं, सेंटर फॉयर में सीलिंग ब्रॉस फिटिंग का काम इन्हीं के हाथों हुआ है। सैंडस्टोन लगाने का काम इन्होंने ही किया है। पूर्वोत्तर से हैं सुब्रता सूत्रधार, बंबू फ्लोरिंग का काम इनकी पहचान है। मुजफ्फर खान साहब झारखंड से हैं, ये मैकेनिक हैं, साइट पर किसी भी मशीन में कोई भी खराबी आई तो रिपेयर का काम इन्हीं के हाथों हुआ है। धर्मेंद्र जी मूलतः दिल्ली से हैं, दो वर्षों से ज्यादा हो गया इन्हें यहाँ सेवाएं देते हुए, ब्रास पर गैस वेल्डिंग का काम इन्हीं के हाथों हुआ है। और भोले की नगरी बनारस से आनंद विश्वकर्मा जी, इन्होंने दोनों चैम्बर्स की सीलिंग और कुर्सियों का काम संभाला है, इनके नाम में ही विश्वकर्मा आता है। बहुत बहुत धन्यवाद, नमन, शत शत वंदन। मान्यवर अब इस प्रांगण में 12 संप्रदाय के 12 प्रतिनिधि गुरुओं के द्वारा सर्वधर्म प्रार्थना की जाएगी। ये प्रार्थनाएं हमारी साझी मानवता, परंपरा और आपसी सम्मान के महत्व के शक्तिशाली अनुस्मारक के रूप में काम करती है। ये वसुदेव कुटुंबकम को दर्शाती है। वे सांप्रदायिक या धार्मिक सीमाओं को पार करते हैं, उन सामान्य मूल्यों और आकांक्षाओं पर जोर देते हैं जो हमें एक राष्ट्र
भारत के रूप में बांधते हैं। ये प्रार्थनाएं एकजुट करने वाली शक्ति के रूप में काम करती है। परमादरणीय प्रधानमंत्री जी और माननीय लोकसभा अध्यक्ष जी से सादर अनुरोध कि हम सभी के साथ संपूर्ण मानवता के कल्याण हेतु की जा रही इस प्रार्थना सभा में सम्मिलित हों। नमो तस्स नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा संबुद्धस्स कंगे तुझे जोने तवा थम्चे पाबे छिरे थम्बे छुने तुझे गोतम देला चा ओम नमो मंगावते अपरिमिता अरिजन सुबिनिचिता ตนโซรันดายาตะตังกะตายาอรหะติสัมมยาสัมปุทายาเตถาอมปุนายีปุนายีมหาปุนายอะปะริมิตาปุนายาปะริมิตาปุนายายะนะสวะโรสิติสังฆะระปะริชินิธรรมะนะกะระสัมมิงะตะสวะวิชิมหานายาปะริวะริเยโซโชจุนะจุเวตมะสังเยจันเนนะยะตะละกุโซโซละจิสินะกุยทะละญะเมสุนจิเกขะละญะงะเลติเวสะละมะจะเกปะโตยะวะละเตมะจิราตะยาคุโซนตุเกเตนดีนะละสะตังชุนะเมนะลุงเกนิเวมะจิ ตัมมะจุตัมมะจุนิสิญญิรุตะปะโตเมอมสุภะติตังเบญจาริยะโสหะอมเยตารมะหิตุนิเคนะละกะโตเทวะเตติกันโซนิโรธะวะยะมะติมาชะมานะเยโสเอจิเตนะเมโตเทวะเมเตเมเจวะมาลุจงเดเมโตอะโยบานะมะเยโก สังเยเจปะเมละชาตาโลจิเตยาเบยะคันทังเจตุเมเนจุเนเจเสเท यदि घर को यहोवा ना बनाए तो उसके बनाने वालों का परिश्रम व्यर्थ होगा, यदि नगर की रक्षा यहोवा ना करे तो रखवाले का जागना व्यर्थ ही होगा। तुमने से ऐसा कौन है कि गढ़ बनाना चाहता हो और पहले बैठकर खर्च ना जोड़े कि पूरा करने की विसात मेरे पास है कि नहीं।
कहीं ऐसा ना हो कि जब नींव डाल कर तैयार ना कर सके तो सब देखने वालों ये कहकर उसे ठट्ठा में उड़ाने लगेंगे कि यह मनुष्य बनाने तो लगा पर तैयार ना कर सका। या कौन ऐसा राज्य है कि जो दूसरे राज्य के युद्ध करने जाता हो और पहले बैठकर विचार ना करे कर ले कि जो 20,000 लेकर मुझ पर आता है क्या मैं 10,000 लेकर उसका सामना कर सकूंगा। तब सुलेमान इज़राइल की पूरी सभा में देखते यहोवा की वेदी के सामने खड़ा हुआ और अपने हाथ स्वर्ग की ओर फैलाकर कहा, हे यहोवा, हे इज़राइल के परमेश्वर, तेरे समान तो ऊपर स्वर्ग में और आज नीचे पृथ्वी पर कोई ईश्वर है। तेरे जो दास अपने संपूर्ण मन में से अपने की तेरे सन्मुख जानकर चलते हैं उनके लिए तू अपनी वाचा पूरी करता है और करुणा करता रहता है। जो वचन तूने मेरे पिता दाऊद को दिया था उसका तो तूने पालन किया है। जैसा तूने अपने मुंह से कहा था वैसा ही अपने हाथ से उसे पूरा किया है जैसा आज है। आइए प्रार्थना करें। पिता परमेश्वर, हम आपका हृदय से धन्यवाद करते हैं इस नई सांसद की इमारत के लिए जो आपकी आत्मा के द्वारा प्रभु आज पूरी हुई है। हम आपका हृदय से धन्यवाद करते हैं हमारे देश के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और तमाम सांसद प्रभु जो यहाँ पर विचार विमर्श करके इस देश को चलाएंगे। हमारी विनती है कि आपकी पवित्र आत्मा यहाँ सदा वास करे कि प्रभु आपके द्वारा जो कुछ भी आपने संभव किया है हमारे इस तमाम इमारत को बनाने वालों पर आपकी आशीष हो और जिस मकसद के लिए प्रभु ये कार्य हुआ है, ये इमारत खड़ी हुई है, वो पूरा हो, कि यहाँ से न्याय हो, कि यहाँ से लोगों को आशीष मिले, कि यहाँ से जनता का भला हो। आपके पवित्र हाथों में एक बार फिर से संपूर्ण कार्यवाही को सौंपते हैं और हम इस दुआ को मांगते हैं आप ही के प्यारे बेटे हमारे खुदाबंद यीशु मसीह के पाक, पवित्र, रहीम और मीठे नाम से, आमीन। बना में खुदा, बना में असाद बख्शाओ, अन्य बख्शाओ, असगार मेहरबान रजिस्तयाओ, चिस्तयाओ मस्त दातयाओ, शौतनियाओ, दैनयाओ, वंगोयाओ मजदयस्नोइंस दिन बेराउस वादरोस के खुदाई पर खलंग फरिश्ता दे इन हाउस के जरतोस अवर दे हाउस दिन दिने जरतोस दिने और मजदाओ दादे जरतोस पीतमाउं अशोने अशेम वहो वैस्ते मस्ते उस्तास्ते उस्तामाय यरशाय वैस्ताउं यशेम अशोनाउं वंगोईंस सुराउं स्पेंताउं प्रवश्यों यजमैदाय यंगे आताओ मात्यस्ने पैति मंगाओ मस्दाओराओ पैथ्या सारचाओ यंगम चाओ तस्साओ तावस्साओ यजमैदाय यथा हुवेर्याओ यथा रताओ साओ चिरचाओ वंगे ओ दस्ताओ मनंगो क्षोते ननाओ मंगे ओ स्मस्ताई शत्रिम चाई हौराओ आई
द्रेगुभ्यो दरतवस्तरम् अशेम वहो वैस्ते मस्ते उस्तास्ते उस्ता हम्माय यरशाय वैस्ता यशेम बहाय प्रार्थना हे मेरे ईश्वर हे मेरे ईश्वर अपने सेवकों के हृदय को एक कर दे और उन पर अपना महान उद्देश्य प्रकट कर जिससे वह तेरे आदेशों का अनुपालन करे और तेरे नियमों पर अटल रहे हे ईश्वर तू उनके प्रयासों में उनकी सहायता कर और उन्हें अपनी सेवा करने की शक्ति प्रदान कर हे ईश्वर उन्हें उनके ऊपर ना छोड़ उनके पगों का अपने ज्ञान के प्रकाश द्वारा मार्गदर्शन कर और उनके हृदय को अपने प्रेम से आनंदित कर दे सत्य ही तू उनका सहायक और उनका स्वामी है प्रेयर फ्रॉम जुडाइज्म מזמור לדוד אדוני רואי לא אהסר בנאות דשת ירביסני על ממנוהות אינה עלני נפשי אשובב ינהני במגל סדק למען שמו גם כי אלך בגן סלמוות לא ירא רע כי אתה עמדי שבתך ובשנתך המה ינמוני תרוק לפני שולחן נגד סורריי דשנת בשמנושי כוסי רוויה אקטו ועשת ירדפוני כל ימי היה ושבתי בבית אדוני לאורי כימים The Lord is my shepherd I shall not want He makes me to lie down in green pastures He leads me gently beside the still waters. He refreshes my soul. He guides me in the paths of righteousness for His name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, because God is with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table for me in the presence of mine adversaries. Thou hast anointed my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord for length of days. Let us say, Amen. Lok Tantra ke Pavitra Mandir, Sansad ke Naye Bhavan ke Udghatan ke Avsar par Jain Prarthna Bhagwan Mahavir ki Vani. Namo Arahantanam, Namo Siddhanam, नमो आयरियाणम नमो वज्जायाणम नमो लोए सब साहुणम ऐसो पंचनमोकारो सब पाव पणासनो मंगलानम च सब्बे सिंह परमम हवई मंगलम चत्तारी मंगलम अरहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहू मंगलम केवली पन्नत्तो धमो मंगलम चत्तारी लोगतमा अरहंता लोगतमा सिद्धा लोगतमा साहू लोगतमा केवली पन्नत्तो धमो लोगतमो चत्तारी शरणं भवज्जामि अरहंते शरणं भवज्जामि सिद्धे शरणं भवज्जामि साहू शरणं भवज्जामि केवली पन्नतम धम्मं शरणं भवज्जामि धम्मो मंगलमुक्तिथं अहिंसा संयमो तवो देवावि तं नमन्सन्ति जत्स धम्मे सयामनो जो पुब्ब रत्तावर रत्त काले संपिक्खै अपगमप्पयणं येयं किणं कत्तं जो पुब्ब रत्तावर रत्त काले भगवान महावीर कहते हैं
मनुष्य जन्म से नहीं कर्म से महान बनता है, इसलिए तू श्रेष्ठ कर्म कर। अप्पा कत्ता विकत्ता है, दुहानी है सुहानी है, अप्पा मित्तम मित्तम चे दुपट्टी है सुपट्टी है। भगवान महावीर कहते हैं, जो सहसम सहसानम संगाम है दुजे जिने एकम जिने जे अप्पानम ऐस से परमोह जो। भगवान महावीर कहते हैं, सदा कम्मुनो बम्मुनो होई, कम्मुनो होई खत्तियो, वैसो कम्मुनो होई, सुद्धो होई कम्मुनो। मैं इस अवसर पर संपूर्ण जैन समाज की ओर से, श्वेतांबर दिगंबर स्थानकवासी डेरावासी तेरापंथी की ओर से माननीय प्रधानमंत्री जी को बहुत बहुत शुभकामनाएं बधाई देते हुए अभिनंदन करना चाहता हूं कि उन्होंने धर्म दंड को, राजदंड को, सुंगेल को उसके उचित स्थान पर, ऐतिहासिक स्थान पर प्रस्थापित किया। संपूर्ण जैन समाज की ओर से बहुत बहुत आभार अभिनंदन। بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان سوهي ملا پنجوان سوخ محل جا کے اونچ دوارے تامے वासे भगत प्यारे सुख महल जाके ऊंच द्वारे तामे वासे भगत प्यारे सहज कथा प्रभ की अति मीठी विरले काहो नेत्रों डिठी सहज कथा प्रभ की अति मीठी विरले काहू नेत्रों डिठी रहाओ तह गीत नाद अघारे संगा उहा संत करे हर रंगा तह गीत नाद अघारे संगा उहां संत करे हर रंगा तेह मरण न जीवन सोग न हरखा साच नाम की अमृत बरखा तेह मरण न जीवन सोग न हरखा साच नाम की अमृत बरखा गुज कथाए गुरते जानी नानक बोले हर हर वाणी
गोज कथाए गुरते जानी नानक बोले हर हर वाणी। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। संपूर्ण जैन समाज की ओर से भारत की धरती को नमन करती हूँ। रमो जिनाड़ो जय जिनेन्द्र। माननीय प्रधानमंत्री जी के सानिध्य में नवीन संसद भवन के भव्य उद्घाटन समारोह के पावन अवसर पर प्राकृत भाषा संस्कृत में जैन प्रार्थना। तो भगवंतेन्द्र महिता सीधाश से भीश्वरा आचार्या जिन शासनोन्नति करा पूज्या उपाध्याय का श्री सिद्धांत सुपाठ का मुनिवरा रत्न पञ्चैते परमेष्ठिनः प्रतिदिनं कुर्वन्तु ते मङ्गलं कुर्वन्तु नो मङ्गलं यदि ये चैतन्ये मुकुरैव भावाशितचेतः समं भान्ति द्रव्य व्ययजनिलसन्तोऽन्तरहिता जगत्साक्षी मार्ग प्रकटन परो भानुरिवयो शासनम। भगवान महावीर के 2550वें निर्माणोत्सव पर सभी देशवासियों के मन में अहिंसा की भावना हो। अहिंसा परमो धर्म की जय। जय नम जय शासन। नानक नाम जड़ दी कला तेरे पाणे सरबत दा भला। नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाड़े सरबत दा भला। जिसते होवे तेरी कृपा जिसते होवे तेरी कृपा उस दे सिर तो टले भला। नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाड़े सरबत दा भला। विसर गई सब तात पराई जब ते साध संगत मोहे पाई। ना को वैरी नहीं बिगाला सगल संग हमको बन आई। जो प्रभु की नो सो पल मान्यो एत सुमत साधु ते पाई। जो प्रभु की नो सो पल मालो ए सुमत साधु ते पाई। सब मेरा बुरया प्रभु एक पेख पेख नानक बिगसाई। नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाणे सरबत दा भला। नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाणे सरबत दा भला। जिसते होवे तेरी कृपा जिसते होवे तेरी कृपा
सदे सिर तो टले भला नानक नाम चढ़ दी कला तेरे पाड़े सरबत दा भला नानक नाम चढ़ दी कला तेरे पाड़े सरबत दा भला। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। महतः राष्ट्रस्य भारतस्य नूतन संसद भवनस्य उद्घाटनावसरे अस्मिन् ऐतिहासिके शुभावसरे श्रीमद्भगवद्गीतायाः ज्ञान विज्ञान योग इति सप्तमाध्यायस्य सप्त श्लोकानां पाठः प्रस्तुयते। श्री भगवानुवाच मय्यासक्तमना पार्थ योगं युञ्जन् मदाश्रयः असंशयं समग्रं मां यथा ज्ञास्यसि तच्छृणु ज्ञानं तेहं सविज्ञानमिदं वक्षाम्यशेषतः यज्ञात्वानेह भूयोन्यद् ज्ञातव्यमवशिष्यते। मनुष्याणां सहस्रेषु कश्चित् यतति सिद्धये यततामपि सिद्धानां कश्चिन्मां वेत्ति तत्त्वतः। भूमिरापो नलो वायुः खं मनो बुद्धिरेव च अहंकार इति यं मे भिन्ना प्रकृतिरष्टधा। अपरेयमितस्त्वन्यां प्रकृतिं विद्धि मे परां जीवभूतां महाबाहो ययेदं धार्यते जगत्। एतद्योनीनि भूतानि सर्वाण्युपधारय अहं कृष्णस्य जगतः प्रभवः प्रलयस्तथा। मत्तः परतरं नान्यत् किञ्चिदस्ति धनञ्जय मयि सर्वमिदं प्रोतं सूत्रे मणिगणाइव। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। सविता देव अमंगल जो उसको हमसे दूर करो जो कुछ मंगल है उससे तुम हम सबको भरपूर करो। ओम शांति शांति शांति।
आन बान शान का आजादी के अमृत काल में आत्मनिर्भर भारत का सभी के लिए शासन के न्याय का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्र को समर्पित किया। नया संसद भवन लोकतंत्र का मंदिर, आकांक्षाओं का प्रतीक और आत्मनिर्भर भारत की एक बड़ी परिकल्पना जो जमीन पर उतरती दिखाई दी। आज प्रधानमंत्री ने इसमें सिंगोल को भी स्थापित किया जो कि अपने आप में न्याय का, कर्तव्य निष्ठा का प्रतीक है जो बताता है सभी के लिए न्याय शासन सुनिश्चित करे। बिल्कुल भव्य, दिव्य, अद्भुत, अलौकिक, अकल्पनीय, अविस्मरणीय, शायद शब्द कम पड़ रहे हैं जिस तरह से ये उद्घाटन समारोह हुआ है और बेहद कम सीमित समय में ये पूरा जो निर्माण कार्य संपन्न हुआ है बहुत ही भावुक कर देने वाले ये पल हैं। तो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है भारत और आज उसके एक नए मंदिर का निर्माण हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए संसद भवन की इमारत को 140 करोड़ भारतवासियों को समर्पित किया है। भारत के जीवंत लोकतंत्र को एक नई ऊंचाइयों पर ले जाने में एक बड़ी भूमिका निभाएगा। ये नए और मजबूत भारत की तस्वीर है। ये वैश्विक गुरु भारत की एक नई पहचान है। नया संसद नए और बुलंद भारत की प्रतीक है। आधुनिकता से लेकर संस्कृति का एक बेहतरीन संगम है। सभी भारतवासियों की आकांक्षाओं का ये प्रतीक है। बेहद भव्य और अद्भुत रहा ये पूरा कार्यक्रम। बेहद भावुक कर देने वाले ये क्षण हैं। एक इतिहास के साक्षी बने हैं इस वक्त हम सभी। तो किस तरह से देश के विकास पथ को और सुदृढ़ करेगा लोकतंत्र का ये मंदिर, आने वाले भविष्य की तस्वीर तय करेगा लोकतंत्र का ये मंदिर। पूरे विधि विधान के साथ प्रधानमंत्री ने आज संसद भवन राष्ट्र को समर्पित किया। तमिल अधिनम उनके साथ रहे। सर्वधर्म प्रार्थना सभा का भी आयोजन किया गया और इसके साथ ही वो क्षण अपने आप में भाव विभोर कर देने वाले थे जब प्रधानमंत्री ने साष्टांग प्रणाम किया। तो अपने आप में जया कह सकते हैं कि आधुनिक भारत की